मन सतनाम सदा सतनाम, जप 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 मन सतनाम सदा सतनाम, सदा सतनाम सदा सतनाम, सदा सतनाम सदा सतनाम, इच्छा पूरक सर्व सुख दाता हर जाके वस है काम तेना, जो ऐसा हर त्याई है मेरे जीड़े ता सर्व सुख पावे है मेरे मना, जप मन सतनाम सदा सतनाम ते होएगा की हलत पलत मुख उजल होई है, नित त्याई है हर पुरख निरंजना, जय हर सिमरन पया तह उपाद गत कीनी वड पागी हर जपना, जन नानक को गुर ए मत दीनी, जन नानक को गुर मत दीनी, जन नानक को गुर ए मत दीनी, जन नानक को गुर ए मत दीनी।
जाप जप हर पव जल तरना जप हर सतनाम सदा सतनाम जप मन सतनाम सदा सतनाम जप मन सतनाम सदा सतनाम जप मन सतनाम सदा सतनाम सदा सतनाम सदा सतनाम सतनाम सदा सतनाम जप मन सतनाम सदा सतनाम जप मन सतनाम ओ सच्चे परमेश्वर दी सदा बंदगी कर हलत पलत मुख उज्जल हुई है लोक ते परलोक विच तेरा मुंह भाव तू सुरखू रहेगा तके नहीं खाएगा उज्जल हुई है इज्जत मिलेगा मान सम्मान मिलेगा नित त्याई है हर पुरख निरंजना उस अकाल पुरख परमेश्वर नु सदा त्या करो कृपा एक बार गज के आखो धन श्री सतगुरु नानक देव सच्चे पातशाह फिर करो कृपा आखो धन श्री सतगुरु उदय सिंह सच्चे पातशाह बहुत वड्डे भागां वाले हो बेशुमार अमुल गुण अमुल व्यापार सहब पाशाह दे ने तुसी जिथे बैठे हो ना जेड़ी वस्त तुसी लैन आयो आंदे ओ अमुल गुण उस वस्त दे गुणा दा मुल ही कोई नहीं अमुल व्यापार जेड़ी चीज गुणा तो बेशुमार कीमती है उनका व्यापार भी तो बेशुमार कीमती होएगा जे किसी सैकल का व्यापार करना तो थोड़े पैसों च हो जाएगा तो जे किसी BMW का करना गड्डी का फिर थोड़ा चोखा पैसा लगेगा हुण साइकिल दे व्यापार वास्ते ते
BMW ਦੇ ਵਪਾਰ ਵਾਸਤੇ ਸਤਿਗੁਰਾਂ ਦੇ ਨੇ ਅਮੁੱਲ ਵਪਾਰੀ ਹੈ। ਹੁਣ ਵਪਾਰੀ ਵੀ ਤਾਂ ਗੁਣੀ ਹੋਏਗਾ ਅਤੇ ਫਿਰ ਹੀ BMW ਦੀ ਫੈਕਟਰੀ ਖੋਲ੍ਹੇਗਾ, ਕੰਪਨੀ ਖੋਲ੍ਹੇਗਾ, ਗੱਡੀ ਵੇਚੇਗਾ। ਜੇ ਚੀਜ਼ ਗੁਣਾ ਵਾਲੀ ਹੈ ਤਾਂ ਫਿਰ ਉਹ ਬੇਸ਼ੁਮਾਰ ਕੀਮਤੀ ਹੈ ਅਤੇ ਉਹਦਾ ਮੁੱਲ ਬੇਸ਼ੁਮਾਰ ਹੈ। ਫਿਰ ਅਮੁੱਲ ਵਪਾਰੀ ਹੈ, ਫਿਰ ਉਸ ਵਪਾਰੀ ਦਾ ਵੀ ਤਾਂ ਅਮੁੱਲ ਉਹ ਕਿੱਡਾ ਤਗੜਾ ਹੋਵੇਗਾ ਜਿਹੜਾ ਇਹਦਾ ਵਪਾਰ ਕਰਦਾ ਪਿਆ। ਅਮੁੱਲ ਭੰਡਾਰ, ਫਿਰ ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਇਹਦਾ ਭੰਡਾਰ ਵੀ ਖੁੱਲ੍ਹਾ ਹੋਵੇਗਾ ਅਤੇ ਜਿਹੜਾ ਅਮੁੱਲ ਆਵੇ ਅਮੁੱਲ ਲੈ ਜਾਏ, ਕੀਮਤੀ ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਇੱਥੇ ਆਏ ਹੋ ਅਤੇ ਕੀਮਤ ਵਾਲੀ ਚੀਜ਼ ਇੱਥੋਂ ਲੈ ਕੇ ਜਾਓਗੇ। ਸੋ ਜਿੰਨਾ ਚਿਰ ਬੈਠੇ ਹੋ ਰਸਨਾ ਕਰਕੇ ਤੁਸੀਂ ਨਾਮ ਜਪਣਾ, ਸਰਵਣਾ ਕਰਕੇ ਸੁਣਨਾ, ਗੁਰੂ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਕਿਰਪਾ ਕਰੇ ਸਾਨੂੰ ਬਲ ਬਖਸ਼ੇ, ਉਹਦੀ ਵਡਿਆਈ ਕਰ ਸਕੀਏ। ਭੱਲੇ ਅਮਰਦਾਸ ਗੁਣ ਤੇਰੇ, ਤੇਰੀ ਉਪਮਾ ਤੋਹੇ ਬਣ ਆਵੇ। ਆਪਾਂ ਬੈਠੇ ਹਾਂ, ਜੁੜੇ ਹਾਂ ਮਹਿੰਗੀ ਵਸਤ ਵਾਸਤੇ, ਗੁਰਮਤ ਵਿੱਚ, ਸਿੱਖੀ ਸਿਧਾਂਤਾਂ ਵਿੱਚ ਜਾਂ ਗੁਰਬਾਣੀ ਵਿੱਚ ਦੋ ਅਮੁੱਲ ਪਦਾਰਥ ਮੰਨੇ ਨੇ। ਦੋ ਬੇਸ਼ੁਮਾਰ ਕੀਮਤੀ ਪਦਾਰਥ ਮੰਨੇ ਨੇ, ਇੱਕ ਸੇਵਾ ਅਤੇ ਇੱਕ ਸਿਮਰਨ। ਸਿੱਖੀ ਦਾ ਸਾਰਾ ਸਿਧਾਂਤ ਹੀ ਇਸ ਢਾਂਚੇ 'ਤੇ ਖੜ੍ਹਾ ਹੈ, ਸੇਵਾ ਦੇ ਅਤੇ ਸਿਮਰਨ 'ਤੇ। ਅਤੇ ਇਹ ਦੋਵੇਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਹੀ ਦੁਰਲੱਭ ਨੇ, ਮਹਿੰਗੀਆਂ ਨੇ, ਪਰ ਸਤਿਗੁਰੂ 'ਤੇ ਦਇਆ ਨੇ ਦੇ, ਸਤਿਗੁਰੂ 'ਤੇ ਦਇਆ ਦਾ ਸਾਗਰ ਹੈ, ਸਤਿਗੁਰੂ 'ਤੇ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਦਾ ਘਰ ਹੈ, ਸਤਿਗੁਰੂ ਨੇ ਅਪਾਰ ਕਿਰਪਾ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਐਸੇ ਅਮੋਲਕ ਪਦਾਰਥ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਕੋਈ ਕੀਮਤ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਐਸੇ ਅਮੋਲਕ ਪਦਾਰਥ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਕੋਈ ਕੀਮਤ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਸਤਿਗੁਰ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਉਹ ਹਰ ਸਮੇਂ ਅਤੇ ਹਰ ਥਾਂ 'ਤੇ ਬਖਸ਼ ਦਿੱਤੇ ਨੇ, ਸੇਵਾ ਅਤੇ ਸਿਮਰਨ। ਜਿਹੜੀ ਬੇਸ਼ੁਮਾਰ ਕੀਮਤੀ ਚੀਜ਼ ਹੈ ਜਿਹਦਾ ਮੁੱਲ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਅਮੁੱਲ ਹੈ, ਸਤਿਗੁਰੂ ਨੇ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਹੈ ਸਾਨੂੰ, ਹਰ ਜਗ੍ਹਾ ਹਰ ਥਾਂ ਹਰ ਸਮੇਂ ਉਹ ਦਾਤ ਬਖਸ਼ ਦਿੱਤੀ ਹੈ। ਜਿੰਨੀ ਵੀ ਕੋਈ ਵਸਤੂ ਕੀਮਤੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਉਹ ਹਰ ਜਗ੍ਹਾ ਤੋਂ ਪ੍ਰਾਪਤ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ, ਮਹਿੰਗੀ ਚੀਜ਼ ਹਰ ਥਾਂ ਤੋਂ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦੀ। ਇੱਦਾਂ ਕਹਿ ਲਓ ਜਿੰਨੀ ਵੀ ਕੀਮਤੀ ਚੀਜ਼ ਹੋਵੇ ਉਹ ਘੱਟ ਜਗ੍ਹਾ ਤੋਂ ਮਿਲਦੀ ਹੈ, ਜਿੰਨੀ ਵੀ ਕੋਈ ਕੀਮਤੀ ਚੀਜ਼ ਹੋਵੇ ਨਾ ਉਹ ਬੜੀ ਘੱਟ ਜਗ੍ਹਾ ਤੋਂ ਪ੍ਰਾਪਤ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਕਸਤੂਰੀ ਮਹਿੰਗਾ ਪਦਾਰਥ ਹੈ, ਮਹਿੰਗੀ ਚੀਜ਼ ਹੈ, ਕਸਤੂਰੀ ਬੜੀ ਮਹਿੰਗੀ ਹੈ, ਇਹ ਹਰ ਬਾਜ਼ਾਰ ਵਿੱਚੋਂ ਨਹੀਂ ਜੇ ਮਿਲਦੀ। ਕਸਤੂਰੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਇਹ ਮਹਿੰਗਾ ਪਦਾਰਥ ਹੈ, ਇਹ ਹਰ ਥਾਂ ਹਰ ਬਾਜ਼ਾਰ 'ਚੋਂ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦੀ। ਅਤੇ ਕਸਤੂਰੀ ਦਾ ਹਾਰੀ ਸਾਰੀ ਗਾਹਕ ਵੀ ਨਹੀਂ, ਹਾਰੀ ਸਾਰੀਆਂ ਦਾ ਗਾਹਕ ਵੀ ਨਹੀਂ। ਆਂਦੇ ਚਲੋ ਕੇਸਰ ਲੈ ਲਓ, ਕੇਸਰ ਹਰ ਦੁਕਾਨ ਤੋਂ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦਾ ਅਤੇ ਹਾਰੀ ਸਾਰੀ ਕੇਸਰ ਦਾ ਗਾਹਕ ਵੀ ਨਹੀਂ। ਸਤਿਗੁਰ ਜੀ ਆਂਦੇ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਸੇਵਾ ਅਤੇ ਸਿਮਰਨ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਇਹ ਬੜਾ ਕੀਮਤੀ ਹੈ, ਪਰ ਸਾਡੇ ਉੱਤੇ ਸਤਿਗੁਰ ਨੇ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਇਹ ਕੀਮਤੀ ਚੀਜ਼ ਹਰ ਜਗ੍ਹਾ ਅਤੇ ਹਰ ਥਾਂ ਮੌਜੂਦ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਹੈ। ਹੁਣ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਲੌਜਿਕ ਸਮਝਿਓ, ਠੀਕ ਹੈ ਗੱਲ ਵੱਖਰੀ ਹੈ। ਹੁਣ ਸਾਡੇ ਘਰ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਬਿਮਾਰ ਹੋ ਜਾਏ ਅਤੇ ਜਦੋਂ ਬੰਦਾ ਬਿਮਾਰ ਹੋ ਜਾਏ ਤਾਂ ਫਿਰ ਉਹ ਰੋਟੀ ਨਹੀਂ ਖਾਂਦਾ, ਪਦਾਰਥ ਨਹੀਂ ਛਕਦਾ, ਆਂਦਾ ਭੁੱਖ ਨਹੀਂ। ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹ ਨਹੀਂ ਵੀ ਜੇ ਬੰਦਾ ਬਿਮਾਰ ਹੋਇਆ ਅਤੇ ਹੁਣ ਘਰ ਵਿੱਚੋਂ ਭੋਜਨ ਹੀ ਮੁੱਕ ਗਿਆ, ਉਹ ਬਿਮਾਰ ਹੈ, ਭੋਜਨ ਤਾਂ ਘਰ ਵਿੱਚ ਮੌਜੂਦ ਹੈ। ਇਹ ਨਹੀਂ ਮਤਲਬ ਕਿ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਬਿਮਾਰ ਹੋਇਆ ਅਤੇ ਉਹ ਆਖੇ ਮੈਨੂੰ ਭੁੱਖ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦੀ, ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਕੁਝ ਛਕਣਾ, ਅਤੇ ਇਹ ਨਾ ਸੋਚ ਲਓ ਕਿ ਘਰ ਵਿੱਚ ਭੰਡਾਰ ਅਨਾਜ ਰਸਤ ਖਤਮ ਹੋ ਗਈ ਹੈ। ਇਹ ਉਸ ਬੰਦੇ ਦਾ ਰੋਗ ਹੈ, ਉਹਦੀ ਬਿਮਾਰੀ ਹੈ ਵੀ ਉਹ ਹੁੰਦਿਆਂ ਵੀ ਖਾ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ।
ਇਹ ਤਾਂ ਉਹਦਾ ਰੋਗ ਹੈ। ਹੁਣ ਘਰ ਵਾਲੇ ਕਈ ਵੀ ਜਾਣ ਵੀ ਕੁਝ ਸ਼ਕਲ ਹੈ ਪਰ ਹੁਣ ਉਹ ਰੋਗੀ ਹੈ, ਉਹ ਆਂਦਾ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਛਕਣਾ, ਮੈਨੂੰ ਭੁੱਖ ਨਹੀਂ ਲੱਗੀ। ਚਲੋ ਫਿਰ ਵੀ ਜ਼ੋਰ ਦੇ ਕੇ, ਇਹ ਵੀ ਅਗਲਾ ਲੌਜਿਕ ਵੀ ਸਮਝਿਓ, ਫਿਰ ਵੀ ਜ਼ੋਰ ਦੇ ਕੇ ਕੋਈ ਉਹਨੂੰ ਆਖੇ ਨਹੀਂ ਛਕ, ਅਤੇ ਜੇ ਉਹ ਛਕ ਲਏਗਾ ਨਾ ਤਾਂ ਉਹਨੂੰ ਉਹ ਸਵਾਦ ਨਹੀਂ ਆਏਗਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੂੰਹ ਦਾ ਸਵਾਦ ਬਦਲ ਗਿਆ, ਬਿਮਾਰ ਹੈ। ਫਿਰ ਉਹਨੂੰ ਉਹ ਸਵਾਦ ਨਹੀਂ ਆਉਣਾ। ਕਾਰਨ ਇਹ ਨਹੀਂ ਵੀ ਖੰਡ ਨਹੀਂ ਮਿੱਠੀ, ਕਾਰਨ ਇਹ ਆ ਮਿੱਠਾ ਚੈੱਕ ਕਰਨ ਵਾਲੀ ਜੀਭ 'ਚੋਂ ਤਸੀਰ ਨਹੀਂ ਰਹੀ, ਜੀਭ ਵਿੱਚ ਉਹ ਰਸ ਨਹੀਂ ਰਿਹਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਬਿਮਾਰ ਹੈ, ਉਹ ਰੋਗੀ ਹੈ। ਇੱਦਾਂ ਕਹਿ ਲਓ ਮਨੁੱਖ ਧੱਕੇ ਨਾਲ ਵੀ ਪਦਾਰਥ ਛਕ ਲਵੇ ਪਰ ਉਹਨਾਂ ਪਦਾਰਥਾਂ ਦਾ ਰਸ ਨਹੀਂ ਲੈ ਸਕੇਗਾ, ਬੱਧਾ ਚੱਕੀ ਜੋ ਭਰੇ ਨਾ ਗੁਣ ਨਾ ਉਪਕਾਰ, ਸਤਿਗੁਰ ਕੀ ਸੇਵਾ ਸਫਲ ਹੈ ਜੇ ਕੋ ਕਰੈ ਚਿਤ। ਸ਼ਰਤਾਂ ਰੱਖ ਦਿੱਤੀਆਂ, ਜੇ ਬਿਮਾਰ ਹੈ ਤੈਨੂੰ ਪਹਿਲੀ ਗੱਲ ਤੇਰਾ ਚਿੱਤ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ, ਜੇ ਕਿਸੇ ਦੇ ਬੱਧੋ ਰੁੱਤੀ ਚਿੱਤ ਕੀਤਾ ਵੀ ਤੈਨੂੰ ਉਹ ਰਸ ਨਹੀਂ ਆਉਣਾ ਜਿਹੜਾ ਇੱਕ ਤੰਦਰੁਸਤ ਨੂੰ ਆਉਂਦਾ ਹੈ। ਬਿਮਾਰ ਬੰਦੇ ਦੇ ਚਾਰ ਚੁਫੇਰੇ ਖਾਣ ਦੇ ਭੰਡਾਰ ਨੇ, ਰੋਗੀ ਬੰਦੇ ਦੇ ਚਾਰ ਚੁਫੇਰੇ ਪਦਾਰਥਾਂ ਦਾ ਢੇਰ ਹੈ, ਪਰ ਉਹ ਛੱਕ ਨਹੀਂ ਸਕੇਗਾ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਬਿਮਾਰ ਹੈ। ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਚੱਪੇ ਚੱਪੇ ਤੇ ਸੇਵਾ ਤੇ ਸਿਮਰਨ ਹੈ, ਪਰ ਅਸੀਂ ਰੋਗੀ ਜ਼ਿਆਦੇ ਹਾਂ ਇਸ ਕਰਕੇ ਹੁਣ ਚੱਪੇ ਚੱਪੇ ਤੇ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਸਿਮਰਨ ਹੈ ਨਾ, ਜਿਹਦੇ ਸੇਵਾ ਤੇ ਸਿਮਰਨ ਦੇ ਕੁੰਭ ਲੱਗੇ ਹੋਏ ਨੇ ਨਾ, ਅਸੀਂ ਬਿਮਾਰ ਹਾਂ, ਸਾਡਾ ਉੱਥੇ ਚਿੱਤ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ। ਮਾਫ ਕਰ ਦਿਓ, ਬਖਸ਼ ਦਿਓ, ਇਹ ਗੱਲ ਸੱਚ ਹੈ ਕਿ ਰੋਗੀ ਜ਼ਿਆਦੇ ਨੇ ਅਤੇ ਤੰਦਰੁਸਤ ਘੱਟ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਸੇਵਾ ਅਤੇ ਸਿਮਰਨ ਹਜ਼ਮ ਹੁੰਦੀ ਹੋਏਗੀ। ਜੋ ਜੋ ਦਿਸੈ ਸੋ ਸੋ ਰੋਗੀ, ਰੋਗ ਰਹਿਤ ਮੇਰਾ ਸਤਿਗੁਰ ਜੋਗੀ। ਸਤਿਗੁਰ ਜੀ ਬਚਨ ਕਰਦੇ ਸੇਵਾ ਅਤੇ ਸਿਮਰਨ ਕਰੇਗਾ ਕੌਣ ਜਿਹੜਾ ਤੰਦਰੁਸਤ ਹੋਏਗਾ। ਕਿਸ ਜਾਂ ਇਹ ਆ ਸੇਵਾ ਕਿਸੇ ਅਵਧੀ ਦੀ, ਸੇਵਾ ਕਿਸੇ ਸ਼ਾਹੂਕਾਰ ਦੀ, ਕਿਸੇ ਪਦਵੀ ਦੀ ਮੁਥਾਜ ਨਹੀਂ। ਸੇਵਾ ਕੀ ਸੇਵਾ ਕੋਈ ਅਮੀਰ ਕਰੇਗਾ? ਕੋਈ ਸ਼ਾਹੂਕਾਰ ਕਰੇਗਾ? ਕੌਣ ਕਰੇਗਾ ਸੇਵਾ? ਤੰਦਰੁਸਤ ਬੰਦਾ। ਕੌਣ ਕਰੇਗਾ ਜਿਹੜਾ ਤੰਦਰੁਸਤ ਹੋਏਗਾ? ਸ਼ਾਹੂਕਾਰ ਦੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ, ਅਮੀਰ ਦੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ, ਧਨਾੜ ਦੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ, ਉੱਚੇ ਦੀ, ਨੀਵੇਂ ਦੀ, ਵੱਡੇ ਦੀ, ਛੋਟੇ ਦੀ, ਗੁਣੀ ਦੀ, ਔਗਣ ਦੀ, ਕਿਸੇ ਦੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ। ਸਤਿਗੁਰਾਂ ਦੇ ਸੇਵਾ ਕਰੇਗਾ ਕੌਣ? ਹਾਂ ਸਤਿਗੁਰ ਕੀ ਸੇਵਾ ਸੋ ਕਰੇ, ਸਤਿਗੁਰ ਕੀ ਸੇਵਾ ਸੋ ਕਰੇ, ਸਤ ਸਤ ਗੁਰ ਕੀ ਸੇਵਾ ਸੋ ਕਰੇ, ਸਤ ਗੁਰ ਕੀ ਸੇਵਾ ਸੋ ਕਰੇ, ਸਤ ਜਿਸ ਬਿਨ ਸਹਿ ਹੋ ਮੈਂ ਤਾਪ, ਸਤ ਗੁਰ ਕੀ ਸੇਵਾ ਸੋ ਕਰੇ, ਸਤ ਗੁਰ ਕੀ ਸੇਵਾ ਸੋ ਕਰੇ, ਉਹ ਜਿਤ ਬਿਨ ਸਹਿ।
सत ताप नहीं चढ़िया सेवा वो कर सकता रोगी नहीं ना ते जिन्हों होमे दा ताप चढ़िया सेवा करे भी ते रास नहीं आना बमार है ना ओ स्वाद नहीं आना अगे गुरमुखो ध्यान दो ते जे ताप उतर जाए पहला ते परिवार आंदा कुछ छाक लै ते आंदा नहीं चेत नहीं करदा मन नहीं करदा ना कवो ठीक है पर आंदे जे ताप उतर जाए ते घर दे कहणगे हुण बस करके खाई जाने ते गेड़ा कढ के फ्रिज वल नूं आएगा कढ के खा गया इधरों आया दो होर छक गया इधरों आया फिर खीर मंग ली फिर प्रसाद मंग लिया हुण रोग नहीं ना रहा हुण हर गेड़े ही आण के आंदा कुछ छकन नूं दे दिओ हुण हर गेड़े ही कुछ ना कुछ मंगदा की होया हुण ताप उतर गया है जदों होमे दा ताप उतर जाए फिर बाहों फड़ फड़ के भाई जो सेवादार नहीं बैंदा फिर उन्होंने आँदे ने कित्थे आ सेवा ते यार अजे नहीं हटिया नहीं हटेगा हुण उन्हूं सेवा दी भुख लग गई है होमे दा ताप उतर गया सतगुरु जी तो इत्थों तक पंजवें पातशाह शायद कृपा करते ने सतगुर बचन करते ने ऐ सूबा जी ने अरदास की सी ना ते इन्हां अरदास विच आख्या ही साध संगत नूं सत ते संतोख दा दान बख्शो ते मैनूं गल याद आ गई पातशाह आँदे ने थाल विच तीन वस्तु पइयो सत संतोख विचारो तीन पा तर दित्तियां आंदे थाल विच तीन वस्तुआं टका दित्तियां ने मैं सत संतोख ते विचारो पर सत संतोख थाल विच तीन वस्तु पइयो सत संतोख विचारो आंदे मैं तीन वस्तुआं तेरे थाल विच टका दित्तियां ने अमृत नाम ठाकुर का भयो जिसका सबस आधारो सुनियो हुण तीन टका के चौथा पानी दा गिलास भी नाल देता ने आंदे जिथे सत संतोख ते विचार दा भोजन करेगा उत्थे अमृत रूपी नाम जिहड़ा उह वी छक लई कुट्टां भर लई हजम हो जाएगा थले हजम हो जाएगा थला चला जाएगा पर अगली तुक च की कह दिता जे को खावै सारे नहीं कोई खावेगा जे को पुंचै तिसका होए विरला ही खाएगा तो विरला ही पचाएगा रोगी बंदे नूं भोजन दे दिओ चंगा दुरुस्त बना के एवें दिंदे ने भी रोगी ये बीमार इहनूं पीली दाल दिओ इहनूं खिचड़ी पतली जी बना के दिओ तंदुरुस्त थोड़ा जिहा भोजन रोगी नूं तंदुरुस्त दे दिओगे ना ਵੀ ਉਹਦੇ ਅੰਦਰ ਜਾ ਕੇ ਵਿਕਾਰ ਹੀ ਪੈਦਾ ਕਰੇਗਾ ਰੋਗ ਹੀ ਪੈਦਾ ਕਰੇਗਾ ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ ਵੀ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਜੇ ਕੋ ਖਾਵੈ ਜੇ ਕੋ ਪੁੰਚੈ ਸਾਰੇ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਵਿਰਲਾ ਖਾਏਗਾ ਵਿਰਲਾ ਨੂੰ ਹਜ਼ਮ ਕਰੇਗਾ ਸਾਰੇ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਇਹ ਵਸਤ ਤਜੀ ਨਹਿ ਜਾਈ ਨਿਤ ਨਿਤ ਰੱਖ ਓ ਰਤਾਰ ਇਹਦੀ ਸੰਭਾਲ ਕਰ ਹੁਣ ਤਾਂ ਕਿਰਪਾ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਹੋ ਗਈ ਹੈ ਜੇ ਘਰ ਵਿੱਚ ਪੰਜ ਸੱਤ ਸਰੀਰ ਨੇ ਇੱਕ ਹੀ ਭਾਵੇਂ ਤੰਦਰੁਸਤ ਹੋਵੇ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਸਾਰੇ ਬਿਮਾਰ ਨੇ ਬਿਮਾਰ ਸਮਝਦੇ ਹੋ ਨਾ ਮੈਂ ਕਿਸ ਪਾਸੇ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਨਾ ਸਮਝਦੇ ਹੋ ਨਾ ਮੈਂ ਕਿਸ ਬਿਮਾਰੀ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਨਾ ਹੋਮੇ ਦਾ ਤਾਪ ਮੈਂ ਯਕੀਨਨ ਆਹਨਾ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਇੱਕ ਹੀ ਗੁਰੂ ਘਰ ਵਿੱਚ ਆਏਗਾ ਬਾਕੀ ਘਰ ਬੈਠੇ ਹੋਣਗੇ ਕੀ ਹੋਇਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹੋਮੇ ਦਾ ਤਾਪ ਹੈ ਨਾ
एक बाणी पढ़दा होवेगा, दूजा मोबाइल चलांदा होवेगा, होमें दा ताप इहनां सिमरन ते सेवा तो दूर आ ते किहो जी साडी हालात हो गई है। एक नहीं जे पांच सत जी ने ते एक एक जी नू पांच पांच सत सत रोग चंबड़े ने, काम क्रोध लोह मोह हंकार, इस तो भी खतरनाक होमे दे कई कई रूप, काम दे कई कई रूप, क्रोध दे कई कई रूप, सत सत अठ अठ चंबड़े ने। ते फिर सतगुरु आंदे ने गुरु बेचारा क्या करे जा सिखा में, डॉक्टर भी आंदा मरो मैं इलाज नहीं जेंदा करना, इहदी छुट्टी होने ये नहीं बचदा, लै जो इनू। आंदे हुण गुरु दे वस भी नहीं रहा, इन्ने रोग चमेड़ लै, इन्नी मैल चमेड़ ली, इन्नी गंदगी विच लिबड़ गया, कहो जी गंदगी। ऐ वेखो ना, जे किते कोई खून की छिट पै जाए साडे उते कपड़िया ते, कोई खून की छिट पै जाए, जे रत लगे कपड़ी जामा होए पलीत, जे साडे कपड़िया नू मैला लग जाए ते कोलो सियाणा पुरश आंदा ला दे तेरे कपड़िया नू गंदगी लग गई है, ये सोहने नहीं लगते, ला दे कपड़े तो मैला लग गया ही, हाथ तो मैला लग गया ही, ते जरा सोचो साडे अंदर की है। जिस मैले नू वेख के तू दिक्कत करना पिया, वो मैला किथे आ? साडे अंदर है वो मैला। सतगुरु जी आंदे ने चंबर पोश का मंदर तेरा, चंबर पोश तेनू चमड़े दी पोशाक पवा दिती ते तेरी गंदगी ढक दिती परमेश्वर ने। वेखो तेरे सतगुरु ने तेरा उद्धार किया है, तेरी गंदगी ढकण वास्ते तेरे उत्ते चम दी पोशाक पा दिती है। जे गुरु कृपा ना करदा, एक झरीट वज जाए पिंडे ते एक झरीट, मक्खियां दा चुरमट टिकन नहीं देंदा। ते कृपा उस मालक ने कीती, जिस मैले तो तू दिक्कत करना है वो ते तेरे अंदर भरिया पिया। एक झरीट मक्खियां दा चुरमट टिकन नहीं देंदा ते तेरे सतगुरु ने तेरे ते तरस कीता। अवगनी भरिया शरीर है, शरीर च ते एक भी गुण नहीं, ते पुछो जाके क्यों संतो निर्मल होई, असी पवित्र किवें होवांगे। ऐ तेरा शरीर आटा दाल खंड चौल घिओ खा के बचदा ना, पर तेरी रूह जेड़ी है वो सेवा ते सिमरन नाल बचेगी, तेरी रूह जप ते तप नाल बचेगी। पर इस चीज दे गाहक बड़े घट ने, आंदे पर इंदा मैं व्यापार की गल की सी सूबा जी, व्यापार गुण वाला। हुण ये जिहड़ा सेवा ते सिमरन ये महंगी दात है, गुरु ने थां थां चप्पे चप्पे ते बख्शिश की है, पर फिर भी बीमार ते रोगी शरीर इस सेवा ते सिमरन तो लांबे ने। मेरी गल दा गुस्सा ते ना करोगे, चलो कर भी लोगे ते शायद होएगी ते सच्ची होई। मेरे वर्गा स्टेज ते सेवा ते सिमरन की गल करन वाला, चाहे वह कोई भी प्रचारक, कोई भी जथेदार, कोई भी कथावाचक, कोई भी श्रेणी का, मैं एक फोटो भेजो कि सेवा करता हो, जरूर भेजो। असी इन्ने पिछड़ गए, असी सिर्फ कहण विच आ गए, रोगी हैं ना। रोगी हैं ना, ते किसे रोगी नू छेड़ के वेख लो, यह मेरे इत्थे दर्द हुंदी हो, आके गा तेरे इत्थे हुंदी, मेरे ते रोम रोम विच हुंदी है। रोगी हां, सेवा ते सिमरन तो पासे हां, क्योंकि इस चीज दे गाहक ही नहीं, इस चीज दे व्यापारी नहीं, तां ही संत पढ़दे सन। हां जग विच विरले विरले हुंदे ने नाम दे व्यापारी, जग विच विरले विरले हुंदे ने नाम दे व्यापारी, जग विच विरले विरले हुंदे ने नाम दे व्यापारी, विरले विरले हुंदे ने नाम दे व्यापारी, विरले विरले।
ਦੇ ਵਪਾਰੀ ਜਗ ਵਿੱਚ ਵਿਰਲੇ ਵਿਰਲੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਨਾਮ ਦੇ ਵਪਾਰੀ ਜਗ ਵਿੱਚ ਜਿਸਨੂੰ ਇਹ ਵੱਥ ਦੇ ਤੇ ਜੱਗ ਮੈਂ ਉੱਤਮ ਕਾਢੀਐ ਤੇ ਵਿਰਲੇ ਕੇਈ ਕੇ ਉਹ ਕੋਈ ਵਿਰਲਾ ਜੇ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਮਾਫ ਕਰ ਦਿਓ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਕੱਲ੍ਹ ਸਾਰਾ ਦਿਨ ਅੱਜ ਤੇ ਜੇ ਸਵੇਰ ਚੜ੍ਹੀ ਆਪਾਂ ਮਿਲੇ ਨਹੀਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਬੋਲੇ ਨਹੀਂ ਕੱਲ੍ਹ ਕਿੰਨਿਆਂ ਨੂੰ ਮਿਲੇ ਹੋਵੋਗੇ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿੰਨੇ ਕੁ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਆਏ ਹੋਣਗੇ ਜਾਂ ਕਿੰਨਿਆਂ ਕੁ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰਾਂ ਕੋਲ ਤੁਸੀਂ ਗਏ ਹੋਵੋਗੇ ਪੱਕੀ ਗੱਲ ਹੈ ਪਰ ਪੁੱਛਿਆ ਕੀ ਹੋਵੇਗਾ ਤੇਰੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦਾ ਕੀ ਹਾਲ ਹੈ ਡੰਗਰ ਪਸ਼ੂ ਠੀਕ ਨੇ ਜ਼ਿਮੀਂਦਾਰਾਂ ਪੁੱਛਿਆ ਹੋਏਗਾ ਝੋਨਾ ਕਣਕ ਸਾਂਭ ਲਈ ਦੁਕਾਨਦਾਰ ਨੇ ਪੁੱਛਿਆ ਹੋਏਗਾ ਵਿਹਾਰ ਕਿਵੇਂ ਚੱਲਦਾ ਹੈ ਮਾਰਕੀਟ ਦਾ ਕੀ ਹਾਲ ਹੈ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਤਾਂ ਇੱਥੋਂ ਤੱਕ ਹੋ ਗਿਆ ਹੈ ਘਰ 'ਚ ਬੱਧੇ ਕੁੱਤੇ ਬਾਰੇ ਵੀ ਪੁੱਛਣਗੇ ਰੱਖਿਆ ਹੀ ਹੈਗਾ ਹੀ ਬੜਾ ਯਾਰ ਕਿਊਟ ਬੜਾ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਮੈਂ ਉਹਨੂੰ ਵੇਖਿਆ ਤੇਰੇ ਘਰ ਆਣ ਕੇ ਪਰ ਕਿਸੇ ਨਹੀਂ ਪੁੱਛਣਾ ਕਦੀ ਬਾਣੀ ਦਾ ਪਾਠ ਕੀਤਾ ਹੀ ਕਿ ਅੱਜ ਜਪਜੀ ਸਾਹਿਬ ਨਾਲੋਂ ਅੱਜ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਪਵਿੱਤਰ ਗੁਰਬਾਣੀ ਨਾਲੋਂ ਝੋਨੇ ਬਰਸੀਨ ਜ਼ਿਆਦਾ ਮਹੱਤਵਪੂਰਨ ਹੋ ਗਏ ਤੇਰੇ ਬੱਚੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵਡਮੁੱਲੇ ਹੋ ਗਏ ਇਹ ਪੁੱਛਣ ਨਾਲੋਂ ਆ ਬੀਬੀਆਂ 'ਤੇ ਚੋਖੀ ਕਿਰਪਾ ਤੁਸੀਂ ਗੁੱਸਾ ਨਾ ਕਰਿਓ ਇਹ ਜਦੋਂ ਮਿਲਦੀਆਂ ਨੇ ਨਾ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਜਾਣ ਪਛਾਣ ਹੀ ਸੂਟਾਂ 'ਤੇ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਇਹ ਸੱਚ ਮੈਂ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਰਿਸਰਚ ਕਰਕੇ ਵੇਖਿਆ ਜਦੋਂ ਮਿਲਣਾ ਚੰਦ ਮਿੰਟ ਬਾਅਦ ਪਹਿਲਾ ਸਵਾਲ ਹੋਣਾ ਕਿੱਥੋਂ ਲਿਆ ਹੈ ਕੱਪੜਾ ਵਧੀਆ ਚੁੰਨੀ ਕਿੱਥੋਂ ਰੰਗਾਈ ਕਿ ਨਾਲ ਹੀ ਮਿਲੀਏ ਇਹ ਸੈੱਟ ਕਿੰਨੇ ਦਾ ਪਿਆ ਹੈ ਕਿੱਥੋਂ ਕਿਵੇਂ ਕੱਪੜਾ ਮੇਰਾ ਮੈਂ ਉਦੋਂ ਲਿਆ ਤੂੰ ਉਦੋਂ ਲਿਆ ਮੈਂ ਵੀ ਲਿਆ ਸੀ ਇੱਕ ਲਿਆ ਸੀ ਦੋ ਲਿਆ ਸੀ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਇੰਟਰੋਡਕਸ਼ਨ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਜਾਣ ਪਛਾਣ ਇੱਥੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਕਦੀ ਪੁੱਛਿਆ ਕਿਸੇ ਬੀਬੀ ਨੇ ਦੂਈ ਬੀਬੀ ਨੂੰ ਜਪਜੀ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਕਿੰਨੇ ਪਾਠ ਕਰਨੀ ਹੈ ਹੁਕਮ ਹੋਇਆ ਚੌਪਈ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਕਿੰਨੇ ਪਾਠ ਕਰਕੇ ਦਿੱਤੇ ਨੇ ਤੂੰ ਉੱਥੇ ਪੁੱਛਿਆ ਕਦੀ ਪੁੱਛਿਆ ਗੁੱਤਾਂ ਮੁੰਨ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਹਟਣਾ ਹੈ ਕਿ ਨਹੀਂ ਹਟਣਾ ਪੁੱਛਿਆ ਕਿਸੇ ਪੁੱਛਿਆ ਤੂੰ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਗੁਰਮਤ ਸਿਖਾ ਰਹੀ ਹੈ ਗੁਰਮਤ ਵਾਸਤੇ ਕੀ ਕਰਨੀ ਹੈ ਤੂੰ ਸਵੇਰੇ ਉੱਠ ਕੇ ਪੁੱਛਿਆ ਕਿਸੇ ਨੇ ਕਦੀ ਬਹਿ ਕੇ ਚਰਚਾ ਹੋਈ ਕਿ ਤੂੰ ਆਪਣੀ ਮਾਤਾ ਤੋਂ ਬਾਣੀ ਸਿੱਖੀ ਕਿ ਦਾਦੀ ਤੋਂ ਸਿੱਖੀ ਕਦੀ ਪੁੱਛਿਆ ਸਾਡੇ ਵਿੱਚ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਉਮਰ ਦੇ ਵਡਮੁੱਲੇ ਕੀਮਤੀ ਗਹਿਣੇ ਨਾਮ ਜਪੀਏ ਤਪੀਏ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕਦੀ ਵੱਡਿਆਂ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਬਾਬਾਣੀਆਂ ਕਹਾਣੀਆਂ ਕੀਤੀਆਂ ਨਹੀਂ ਸਾਨੂੰ ਵਿਹਾਰ ਪੈ ਗਏ ਤਾਂ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਵਿਰਲੇ ਕੇਈ ਕੇ ਵਿਰਲੇ ਨੇ ਜਿੰਨਾ ਜਦੋਂ ਬਵੋ ਤੇ ਨਾਮ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਵਿਰਲੇ ਨੇ ਨਹੀਂ ਹਾਰੀ ਸਾਰੀ ਦੇ ਵੱਸ ਵਿੱਚ ਇਹ ਗੱਲ ਕਿਉਂ ਵਪਾਰ ਮਹਿੰਗਾ ਸਾਰੇ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਇਹ ਨਾ ਕਹੋ ਕਿ ਸੇਵਾ ਸਿਮਰਨ ਮਿਲ ਨਹੀਂ ਰਹੇ
ये सोचो सेवा ते सिमरन दे भंडार भरे हुए ने भंडार सुनियो। भाई गुरदास जी आंदे ने कर कर अंदर धर्मसाल आंदे ने ना, ये ना आखो सेवा सिमरन नहीं मिल रहा। भाई गुरदास जी आंदे कर कर अंदर धर्मसाल, हुण धर्मसाल दा की काम है? उत्थे सेवा होंदी है ते उत्थे सिमरन हुंदा है। मेरे भाई साहब आंदे ने सिखा तेरा ते घर भी सेवा ते सिमरन वाला है। सवेरे उठना है बाणी, जे सवेरे उठना है बाणी पढ़ना है, तेरे बच्चे पढ़ते ने उत्थे सिमरन हो रहा है। तेरे घर कोई आ गया है तू प्रशादे पकाण दी सेवा करना है, तेरा घर भी ते धर्मशाल है। तेरे घर नाम जपया जाता है, तेरे घर सेवा होंदी है, ते गुरमुखा तेरा घर धर्मशाल है। इस करके चप्पे चप्पे ते सेवा ते सिमरन कोई जगह दी मुथाज है? जिथे चाहो सेवा कर सकते हो, जिथे चाहो सिमरन कर सकते हो। सतगुरु ने चप्पे चप्पे ते बहमुली ते कीमती चीज वंडी हुई है। स्यापा असी रोगी हाँ, सेवा ते सिमरन ना कहो नहीं हैगा। ये आखो असी बीमार हाँ ते तंदुरुस्त होइए। तंदुरुस्ती सानू ये कृपा होवेगी, जो असी तंदुरुस्त होवांगे ना फिर ये महंगे पदार्थ नू छक सकांगे, फिर इस महंगे पदार्थ दे गाहक बन चकांगे, अमुल व्यापारिए बन सकांगे जे साडे अंदर तंदुरुस्ती होवेगी। हुण शर्त ये उठी कि जे इस रोग नू मिटाना है, अगली शर्त आ गई है। ये रोग आ गया साढ़े अंदर, होमें का ताप सानू चढ़ गया, हुण की करिए भी उतर जाए, कि दवाई खाइए? ते साहब की बाणी तो पुछ लो, सतगुरां दे ने गुरमुख स्यो कर दोस्ती। हट जाना मनमुखा कोलों, जिन्ना मनमुखा ने तेनू भैड़िया कुचजियां कोझियां दसनिया ने तो तेरा मन भैड़ा होना है, उठ जाओ उत्थों। सरकारी बस लंघदी होवे ना ते चिक्कड़ डांदी जाई जांदी होए, कितें फरकाटे मारदी जांदी होए, धूड़ डांदी जाए, जे मीह पिया ते चिक्कड़ सुटेगी, जे सुकी है ते धूड़ डाएगी, ते दवा दवी मूँह दे उत्ते कपड़ा रख के भज के दूजे पासे मूँह करके ते अंदर नूं वड़ जीदा है। क्यों? मैलियां कर देगी। भैड़े कर देगी, दाढ़ी च मिट्टी पै जाएगी, अखां च पै जाएगी, पग मैली हो जाएगी, कपड़े मैले हो जाएंगे, मैं पलीत हो जावांगा, मैं मैला हो जावांगा। बचदे हो ना ते कदी मन नूं भी बचाओ, इहनूं जन्म जन्म दी मैल क्यों लांदे पए हो? नक ते रख ते पासे हो जाया करो। गुरमुखो तुसी जे तुसी ये सोचो भी इस मन नू सुधारिया जाए ते सतगुरु आंदे ने मन नू कह गुरमुखां विच बह। हाँ इस मन दे आखे नहीं लगना, इस मन ने तैनू ठगना ही, इस मन दे आखे नहीं लगना, इस मन ने तैनू ठगना नहीं लगना, इस मन ने तैनू ठगना ही, इस मन दे रसना हला के मन ने तेनू ठगना है, मन ने
सतगुरां दे जे तू चाहना तंदुरुस्त होना ते सतगुरां ने शर्त रख दित्ती आंदे ने जे तंदुरुस्त होना ही बचना ही ते गुरमुख सिओ कर दोस्ती। गुरमुखां दी दोस्ती च जा लग जा मानमुखां तो बचदा। बैसनू की कुकर पली साकत की बुरी माए। थोड़ी जी बो आ जाए ना थोड़ी जी उठ जाओ बच जाओगे। उस वेले कन्नी कर लो थोड़ी जी बो आ जाए तो गुरु नाल पता कि ये दुनियादारी का जड़ा रीति रिवाज है ना। सुनने वाली गल भी सारे सुन लो जड़ा दुनियादारी का ढंग है ना। दुनियादारी प्रेम उदों निभदा जदों बचन निभ जाण। तो जे बचन नहीं ना निभद तो प्रेम नहीं निभ सकता। प्रेम बचन ते निर्भर है। जदों बचनों झूठे हुए प्रेमी आपस दूर हो जाएंगे। असी भी गुरु नाल कोई बचन करके आए हैं। जे बचन दे बली रहोगे तो निभ जाएगी। जे बचना नूं भुल गए तो टुट जाओगे। दुनियादारी की मिसाल है अपनी नित की मिसाल है। कह दीदा ना सजना बड़ा सज्जन मनिया ही तेनू पर तू गल तो मुकर गया जा तेरा राओ साडा ओ किते रब ना कह दे गल। डरो किते साहब ना कह देने गल। ओए जा जेड़ा प्रण करके आया सैं जेड़ी गल करके आया सैं मुकर गया तेरा ओ राई साडा आ राई। ते सतगुरां दे आ बचना ही ते फिर गुरमुख सिओ कर दोस्ती। ते की होवेगा कर लैने जी पर गुरमुख नाल दोस्ती करनी क्यों है। आंदे सतगुर सिओ लाए चित। वेखो जे गुरमुख नाल दोस्ती करेगा तो तेरा चित सतगुरु नाल लग जाएगा ते मनमुख ते तेनू तोड़ देगा। जदों तुसी मन हाँ कह दिया करो हाथ जोड़ लिया करो। निंदका ए बुहा गुरमुखां दा दर मल जाके मन मुखां दा। निंदका ए बुहा गुरमुखां दा दर मल जाके मन मुखां दा। ओए निंदका मल जाके मन मुखां दा ओए निंद। मल जाके मन मुखां दा। निंदका ए दर गुरमुखां दा वो बुहा मल जाके मन मुखां दा। निंदका मल जाके मन मुखां दा। हाँ निंदका
का गुरमुखा दा अवतार मल जाके मन मुखा दा वीर साकत की संगत बुरी जैसे लहसुन की खान कोने बैठे खाइए प्रगट होए निदान। लहसुन खा के आओ तो पता लग जाता इन्हें खादा बो दस दें तो सुरती बदल जाती है। जो किसी माड़े को बहिंद हो सतगुरु जी आते ने गुरमुख स्यो कर दोस्ती सतगुर स्यो लाए चित। अच्छा फिर सवाल उठा भी सतगुर नाल चित क्यों लाना है वो की कर दो। ते साहब गुरबाणी विच आंदे ने जमन मरन का मूल कट्टी है ऐ स्यापियां चो निकल जाएगा तेरा जन्म ते मरन दा मूल क्या है जड़। नदीन होवे ना फसल विच नदीन ते जिमीदार उत्तों तो दाती री फेर आए उन्हों उत्तों तो नदीन हो जाए ते उत्तों तो दात्री फेर आए ते चारां दिनों फेर हो जाएगा जड़ नहीं पुट्टी। जिमीदार ने उन्दी अंदरों जड़ नहीं पट्टी खुरपा ते फेरिया है पर उत्ते उत्ते फेरिया है। साड़ी भी यही हालात है असी वकारां दे उत्ते उत्ते खुरपा फेरने हैं उन्दी जड़ नू पट के पासे नहीं कर दे। ध्यान दे वेख जम्मन मरन का मूल कट्टी है जम्मन मरन दी जड़ है जेड़ी ना ओई पट के पासे कर देगा। इस करके गुरमुखा को बह ओ तेरा चित सतगुर नाल जोड़नगे ते सतगुर तेरे जन्म मरण का गेर मुका देगा। सिद्धी ते छोटी जी गल मुक गई। पर असी कित्थे फस गए अरदास बड़ी वधिया चीज है बहुत चंगी बड़ी उड्डी उत्तम है ये बड़ा कुछ है पर असी मंगने आ साड़ी मंग कित्थों शुरू हुंदी है जो असी किसे दे वेख्या ना पर की को पराई चीज़ नू वेख के अपनी कर अपनी मान लैनी भी मेरे घर भी होवे। हुण साडा मंगन दा मनसूबा की है मनसूबा ये आ वी फलाने दे कोल रेंज रोवर खड़ी है मेरे घर भी होवे ते मैं सौखा हो जाऊंगा। पहला पुछ जिंदे घर रेंज ओवर खड़ी हो सौखा है जो तेनू कहिंदा लिख के देंदा मैं सौखा ते तू भी ले आ। इत्थे दुनिया रोंदी है सानू पुत्तर नहीं मिलिया हाए सानू पुत्र नहीं मिलिया इत्थे पुत्रां वाले वेखे ने जेड़े आंदे ने तू मर जा चंगा तू की मंगण पिया है जिन्ना च सुख ही नहीं पुत्र कलत्तर लक्ष्मी माया इनते कहो कवन सुख पाया तेनू तेरा साहब कहिंदा कोई इन्हां नाल भी सौखा होया। अरदास कीती ते मांगो मंगी जेड़ी दुनिया दे कोल वेखला हैगी है पर सुखी हो फिर भी नहीं जा लभ लै वो फिर भी दुखी ने सब कुछ हुंदिया तू आना मेरे कोल नहीं शायद मैं तां दुखी हाँ जा जाके पता ते कर जिंदे कोल है वो सुखी है नहीं। गुरमुखो असी बीमार हाँ ते जिन्ना चिर असी इस अरदास विच नहीं ना खलोंदे विन तुद होर जे मंगना सिर दुखां दे दुख बोलो ते देहे नाम संतोखिया उतरे मन की भुख। ऐ मंगो सतगुरु दे संग सच्चे पातशाह कोलो आखो तू साडे उते कृपा कर दे साडे ते बख्शिश कर दे साडे ते दया कर दे भी असी मंगिए दुख हुंदिया भी तेनू ना छड़िए दुख हुंदिया भी असी तेरे चरणा नाल जे सुख दे ता तुझे आराधी दुख पी तुझे
ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਬਣ ਜਾਈਏ, ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਗੁਰਮੁਖ, ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਪ੍ਰੀਤ ਵਾਲੇ ਬਣ ਜਾਈਏ। ਸਤਿਗੁਰੂ ਗੁਰੂ ਤੇਗ ਬਹਾਦਰ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਦੇ ਸਮੇਂ ਇੱਕ ਸਿੱਖ ਜਿਹਨਾਂ ਨਾਂ ਸੀ ਭਾਈ ਲਾਲਾ, ਜੀਂਦ ਵਾਲੀ ਸੈਡ ਸੀ, ਸ਼ਾਇਦ ਕੜਾ ਮੱਲ ਕੋਈ ਜਗ੍ਹਾ ਦਾ ਨਾਂ ਹੈ, ਉੱਥੇ ਸੰਗਤ ਇਕੱਤਰ ਹੋਈ ਸੂਬਾ ਜੀ। ਅਤੇ ਜਿਹੜਾ ਭਾਈ ਲਾਲਾ ਸੀ ਨਾ, ਇਹ ਉਗਰਾਹੀਆ ਸੀ ਅਤੇ ਇਹਨੇ ਸੰਗਤ ਨੂੰ ਆਖਿਆ, ਬੜਾ ਚਿਰ ਹੋ ਗਿਆ, ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਤੇਗ ਬਹਾਦਰ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਨੇ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਦਰਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤੇ ਆਪਣੇ ਇਲਾਕੇ ਵਿੱਚ, ਕਿਉਂ ਨਾ ਹੋਵੇ ਆਪਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਰਜ਼ ਕਰੀਏ ਅਤੇ ਦਰਸ਼ਨ ਕਰ ਲਈਏ। ਸਤਿ ਵਚਨ, ਸੰਗਤ ਦਾ ਇਕੱਠ ਮੂੰਹ 'ਚ ਇਕੱਠਾ ਹੋਇਆ, ਉਹ ਜਾ ਕੇ ਅਤੇ ਗੁਰੂ ਤੇਗ ਬਹਾਦਰ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਨੂੰ ਅਰਜ਼ ਕਰਦੇ ਨੇ ਵੀ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਸਾਡੇ ਇਲਾਕੇ ਸਾਡੇ ਪਿੰਡਾਂ ਵਿੱਚ ਦਰਸ਼ਨ ਦਿਓ, ਸਾਡੀ ਰੀਝ ਹੈ। ਸਤਿਗੁਰ ਆਖਿਆ ਠੀਕ ਹੈ, ਦਿਨ ਦੇ ਦਿੱਤਾ ਜੀ, ਗੱਲ ਮੁਕਾਵਾਂ ਮੈਂ ਛੇਤੀ, ਦਿਨ ਦੇ ਦਿੱਤਾ ਵੀ ਮੈਂ ਆਵਾਂਗਾ। ਗੁਰੂ ਤੇਗ ਬਹਾਦਰ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਨੇ ਹੁਣ ਸਤਿਗੁਰ ਜੀ ਦੌਰਾ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਤੁਸੀਂ ਕਈ ਵਾਰ ਵੇਂਦੇ ਹੋ ਇਹ ਸਤਿਗੁਰ ਜੀ ਆਉਣਾ ਹੋਵੇ ਇੱਥੋਂ ਤੱਕ ਅਤੇ ਘੜੀਆਂ ਵੇਖੀ ਦੀਆਂ, ਜਰ ਘੰਟਾ ਲੇਟ ਹੋ ਗਿਆ, ਰਸਤੇ 'ਚ ਕੋਈ ਸ਼ਰਧਾਲੂ ਮਿਲ ਗਿਆ, ਰਸਤੇ 'ਚ ਕਿਸੇ ਨੇ ਹੋਰ ਨੇ ਕਿਰਪਾ ਮੰਗ ਲਈ, ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਮੰਗ ਲਈ, ਉੱਥੇ ਰੁਕ ਗਿਆ, ਉਹ ਤਾਂ ਦਿਆਲੂ ਕਿਰਪਾਲੂ ਹੈ, ਕਿਤੇ ਵੀ ਦਇਆ ਕਰ ਸਕਦਾ। ਗੁਰੂ ਤੇਗ ਬਹਾਦਰ ਜੀ ਨੂੰ ਆਉਂਦਿਆਂ ਆਉਂਦਿਆਂ 2-3 ਮਹੀਨੇ ਲੰਘ ਗਏ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਚਿਰ ਨੂੰ ਚਮਾਸੇ ਲੱਗ ਗਏ, ਰੁੱਤ ਬਦਲ ਗਈ, ਚਮਾਸੇ ਗਰਮੀ ਰੁੱਤ, ਹੁੰਬਸ ਦੀ ਰੁੱਤ ਬਣ ਗਈ, ਚਮਾਸੇ ਲੱਗ ਗਏ। ਇਹ ਸਾਰੇ ਫਿਰ ਇਕੱਠੇ ਹੋਏ ਕਿ ਸਤਿਗੁਰ ਜੀ ਹੁਣ ਇਹਨਾਂ ਦਿਨਾਂ ਵਿੱਚ ਆਉਣ ਵਾਲੇ, ਸੱਦਾ ਪਹੁੰਚ ਗਿਆ, ਪਹਿਲਾਂ ਆ ਗਏ ਨੇ ਲਾਂਗਰੀ ਟਾਂਗਰੀ ਸਭ, ਲੰਗਰ ਤੰਗਰ ਸਭ, ਚਮਾਸੇ ਲੱਗ ਗਏ ਨੇ। ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦਿਨਾਂ 'ਚ ਪਾਣੀ ਦੀ ਬੜੀ ਦਿੱਕਤ ਸੀ, ਇੱਕ ਹੀ ਖੂਹ ਹੋਣਾ, ਡੰਗਰਾਂ ਵੀ ਉੱਥੋਂ ਪੀਣਾ, ਬੰਦਿਆਂ ਵੀ ਉੱਥੋਂ ਪੀਣਾ, ਹੋਰ ਸੁੱਖ ਸਹੂਲਤਾਂ ਵੀ ਉੱਥੋਂ ਹੀ ਪਾਣੀ ਭਰਨਾ। ਅਤੇ ਹੁਣ ਸਤਿਗੁਰੂ ਤੇਗ ਬਹਾਦਰ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਨਾਲ 700-800-900 ਸਰੀਰ ਨਾਲ, ਇਹ ਸੱਚ ਹੈ, ਮੈਂ ਹੁਣ ਵਿਸਤਾਰ ਨਾਲ ਦੱਸਾਂ, ਅਤੇ ਗੁਰੂ 6ਵੇਂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਦੀ ਸਿੱਖੀ ਦੇ ਸਿੱਖ ਵੀ ਨਾਲ 700-800 ਸਰੀਰ, ਅਤੇ ਬਾਕੀ ਇੱਥੋਂ ਦੀ ਲਾਗੇ ਦੀ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਕਿੰਨਾ ਇਕੱਠ ਹੋ ਗਿਆ। ਸੰਗਤ ਇਕੱਠੀ ਹੋਈ, ਭਾਈ ਲਾਲਾ ਜੀ ਨੂੰ ਸੱਦਿਆ, ਮੁਖੀ ਸਨ, ਪਿੰਡ ਦੇ ਚੌਧਰੀ ਸਨ, ਸੇਵਾਦਾਰ ਸਨ, ਉਗਾਈਏ ਸਨ, ਪਿੰਡ ਵਾਲਾ ਆਖਿਆ ਸਤਿਗੁਰ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਨੇ। ਅਤੇ ਉਹਨੇ ਆਖਿਆ ਕੀ ਮਾੜੀ ਗੱਲ ਆ ਲੈਣ ਦਿਓ। ਉਹਨੇ ਆਖਿਆ ਨਹੀਂ ਲਾਲਾ, ਤੰਗ ਹੋਵਾਂਗੇ, ਚਮਾਸੇ ਲੱਗ ਗਏ ਨੇ, ਅਤੇ ਚਮਾਸਿਆਂ 'ਚ ਪਾਣੀ ਵੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਨਹਾਉਣਾ ਵੀ, ਪੀਣਾ ਵੀ, ਹੋਰ ਬਸਤਰ ਲੀੜਿਆਂ ਦੀ ਸੇਵਾ, ਕਿਹੜਾ ਇੱਕ ਦਿਨ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ। ਪਰ ਦਿੱਕਤ ਇਹ ਬਣ ਗਈ, ਰਸਤੇ ਸਾਰੀ ਬਾਜ਼ਾਰੋਂ ਲੈ ਆਵਾਂਗੇ, ਆਹ ਹੁਣ ਤਾਂ ਬੋਤਲਾਂ ਲਾਏ ਆਉਂਦੇ ਹੋ ਨਾ, ਉਦੋਂ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦੀਆਂ, ਜਾਂ ਟਰੱਕ ਵਾਲੇ ਨੂੰ ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ ਹੋ ਏਡੇ ਏਡੇ ਕੰਪਰ ਜੋ ਯੂਰੀਆ ਪਾ ਕੇ ਤਾਂ ਧਰ ਜਾਂਦਾ, ਉਦੋਂ ਨਹੀਂ ਸੀ ਮਿਲਦਾ। ਅਤੇ ਸੇਵਾਦਾਰ ਸੀ ਭਾਈ ਲਾਲਾ, ਸੇਵਾਦਾਰ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਜਿਹਨੂੰ ਡਰਾਈਵਰਿੰਗ ਆਉਂਦੀ ਹੋਏਗੀ ਉਹਨੂੰ ਕਹੀਦਾ ਡਰਾਈਵਰ, ਜਿਹਨੂੰ ਰਾਜ ਮਿਸਤਰੀ ਨੂੰ ਕੰਮ ਆਉਂਦਾ ਉਹਨੂੰ ਕਹੀਦਾ ਰਾਜ ਮਿਸਤਰੀ, ਚਿਨਾਈ ਦਾ ਕੰਮ ਕਰਦਾ, ਜਿਹਨੂੰ ਡਾਕਟਰੀ ਆਉਂਦੀ ਉਹਨੂੰ ਕਹੀਦਾ ਡਾਕਟਰ, ਐਵੇਂ ਹੈ। ਜਿਹਨੂੰ ਡਾਕਟਰੀ ਆਵੇ ਉਹਨੂੰ ਡਾਕਟਰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ, ਅਤੇ ਜਿਹੜਾ ਲਲਾਰੀ ਹੈ ਚੁੰਨੀਆਂ ਰੰਗਦਾ ਜਿਹਨੂੰ ਰੰਗ ਚਾੜਨਾ ਆਉਂਦਾ ਉਹਨੂੰ ਲਲਾਰੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ, ਜਿਹਨੂੰ ਸੇਵਾ ਕਰਨੀ ਆਉਂਦੀ ਹੋਏ ਉਹਨੂੰ ਸੇਵਕ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ। ਅਤੇ ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ ਨੇ ਕਿਹਾ ਹਾਂ ਸੇਵਾ ਬਣ ਆਈ ਸੇਵਕ ਕੋ, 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 ਸੇਵਾ ਬਣ ਆਈ ਸੇਵਾ ਬਣ ਆਈ ਸੇਵਕ ਕੋ, ਸੇਵਾ ਬਣ ਆਈ ਸੇਵਕ ਕੋ, ਸੇਵਾ ਬਣ ਆਈ ਸੇਵਕ ਕੋ, ਹਾਂ ਸੇਵਾ ਬਣ ਆਈ ਸੇਵਕ ਕੋ, ਸੇਵਾ ਬਣ ਆਈ ਸੇਵਕ ਕੋ, ਸੇਵਾ ਬਣ ਆਈ ਸੇਵਕ ਕੋ।
सेवक को सेवा बन आई, सेवक को सेवा बन आई, सेवक को सेवा बन आई, हाँ सेवक को सेवा बन आई, सेवक को सेवा बन आई, सेवक को सेवक को सेवा बन आई। हुण ड्राइवर होवे ना सेवक को सेवा बन आई, केहो जी हुक्म बूझ परम पद पाई। हुण ड्राइवर ते होवे ना ते गड्डी चलावे, ड्राइवर नहीं हैगा पर गड्डी चलाउण लग पिया है, आप ते मरेगा ही मरेगा, चार होर अगे खलोतिया नूं मारेगा। राज मिस्त्री होवे ना ते चनाई दा काम कर दवे, वो कंध जां तेंदे वल नूं डिगेगी ते जां परलियां दे घर डिगेगी। दरवाजा लाउण वाला मिस्त्री कई बार दरवाजा लाउंदा हवा भी चीथ चो नहीं लंघदी, ते कई बार जिन्हों जाच नहीं ढंग नहीं वह दरवाजा ला जांदा ते विचों चूहे ते बिल्लियां लंघी जांदियां ने। अणजाणता दी गल ना, मेरे वर्गा सेवक ते नहीं बनिया ते सेवा करन तुर पिया, ते फिर मारीए आंदे सेवक बनना किवें आ। हुकम बूझ परम पद पाई, पहला उन्दे स्वाद विच आ जा ते रोग मटा ला, कि सेवा कर दिया होमे दा ताप ते नहीं रस नहीं आना, रस नहीं आना। भाई लाला जी ने सिर उते मंडासा बन लिया जी, सतगुरां दे आउंदे दिन आ गए, लागे तागियों वड्डे बर्तन भांडे कट्ठे कीते, किन्ने क्वांटल किन्ने लीटर पानी लगेगा उस हिसाब नाल एक चंगा कुंभ बना लिया, ते फिर खूही ते जाना ते चंगा लोहे दा डोल बना लिया, सिर ते मंडासा भर लिया, बिल्कुल उस तरह जिमें 12 साल गुरु अमरदास पातशाह ने जल टोया तर ली। फिर इत्थे ओ लोहे दा कढ़ाई कह लो वटोवा, वो पानी का भरना सागरां दे आउण तों पहलां शुरू कर लिया, तो सिर ते चुकना ते जिथे कोई तंबू कनातां लगियां सी उत्थे जाके लुदना ते दिन रात लगे रहना। धन साहिब राम सिंह जी माफ करना, इस तरह पानी ढोया। खरे कोई खंड महीना आउण तों पहलां शुरू होए तो सतगुर आ गए, हुण संगतां दा प्रवाह चल पिया, इशनान हुंदे ने, ते भाई लाला जी सिर्फ ते सिर्फ गागर ही टोई जांदे ने, गागर ही टोई जांदे ने।
कोई काम नहीं, मत्था टेकना गागर टो जानी, मत्था टेकना पानी नहीं मैं मुकन देना, मैं प्रण किया संगत नाल, तुसी बाकी सेवावां सांभ लो, जल्दी सेवा मैनू बख्श दिओ। भाई लाला जी ने हाथ जोड़ के मंग लई ते हुण नभांदे पए ने, हुण नभांदे पए ने। ते तुहानू पता है जदों आपां टूटी दे जां किते नलके थले जां खूही ते जिथे आपां गड़वा धरने आ ना रोज़ रोज़ जाके, उत्थे टोवा पै जांदा है। ये सच है ना जी, पत्थर किड्डा भी होवे पर उत्थे टोवा डूंग पै जांदा है। रोज़ रोज़ धरने आ ना, रस्सी आवत जात ते सिल पर परत निशान, और रस्सी जिथे जिथे रोज़ फिरदी है वह सिल उत्ते निशान छड़ जांदी है। भाई लाला जी दे सिर विच जख्म हो गया, गागर चुक चुक के जख्म हो गया, हटे नहीं, हटे नहीं, गागर चुकते ने सिर ते तुर पैंदे ने, जख्म होया, दर्द होई, एक मडासा होर बनाया उतार लिया। कई दिन फिर चली सेवा, मैं छेती गल मुका दिया हुण, जो उन्हां दो महीने सेवा की ते दो महीने तो नहीं ना मैं तुरे जाना, छेती मुकाउना। संत जी जख्म विच कीड़े पै गए पर पानी ढोनो नहीं हटे। मेरे गुरु दे आउण च मैं कहा सी जल दी कमी नहीं आउंदे, नहीं पानी ढोनो नहीं हटे। कीड़े चल पए उस जख्म विच पर पानी ढोई जांदे ने। मैं पहला अर्ज कीती सी जदों तंदुरुस्त हो जाए फिर भुख बड़ी लगती है, फिर खा खा भावें गोगड़ भी गांह क्यों ना आ जाए। जदों ताप लै जाए ना फिर ब्रैड भी दे दे, मम्मा पकौड़े बनाए दे वह भी दे दे, हुण की बनाया आइसक्रीम मैनू वह भी दे दे। भाई लाला जी नूं होमें दा ताप नहीं सी, मैनू बख्श दिओ जे, मैनू माफ़ कर दिओ, सारे कृपा करियो। भाई लाला जी दे अंदर एक गल नहीं सी पिछे जाके बह के फोटो खिचावां, भाई लाला जी अंदर एक गल नहीं सी हमार गोली सेवा नू फोटो खिंची जानी है सवेरे सतजुग च नहीं आनी, ओए भज्जो। भाई लाला दे अंदर सी मैं अपने गुरु तो सेवा मंगी, मैं सेवा करा, सेवा करत होए नकामी तिसको प्राप्त होत प्राप्त स्वामी, उन्हें ही प्राप्त होना ना जिंदी निष्काम सेवा ही है। मैं नहीं ना होएगी, जे मैं होमे होएगी होमे का ताप होएगा। तुहानू पता है गुरु गोबिंद सिंह पातशाह ने किन्नियां कुर्बानियां कीतियां, किन्नियां शहादतां कीतियां, पर सब तो वड्डी शहादत तुहानू पता की सी, पता जे, जेड़ा उन्हें कह दिता इन्हीं की कृपा ते सजे हम हैं, ये खुद ही मिट गई। मैं दी कुर्बानी है ही नहीं, मैं तुहाडी कृपा नाल सजिया, तो असीं की आने सब कुछ मैं कीता, सब कुछ मेरा किया होया। गुरु गोबिंद सिंह कहते नहीं, मैं हूं परम पुरख को दासा, मेरे च तो कुछ भी नहीं, मैं तुहाडी कृपा नाल सजा बैठा। ए हुण एक धर्म सम्मेलन होया श्री भैणी साहब विच पिछले दिनों विच, धर्म गुरु आए सब आपो अपने हिसाब नाल आए, मैं वेख्या उत्थे तुसीं भी वेख्या, उत्थे संत राजिंदर सिंह जी वो भी आए महापुरुष, तो फिर उत्थे वेख्या ना कि आके एक धर्म गुरु दुए धर्म गुरु नूं मिलदा है पर उत्थे मैं नहीं हैगी, उत्थे हौमे नहीं हैगी, ताप नहीं हैगा, प्रेम नाल मिलदा न्योके मिलदा है, दुआ गुरु उस तो अगे न्योके मिलदा है, दुआ उस तो न्योके मिलदा है, हाए हौमे दा नास है उत्थे। सानू की चिमड़िया है, बिन हो त्याग कहां हो त्यागी, बिना होमे तो त्याग तो तू त्यागी समझना अपने आप नू, बिन हो त्याग कहां हो त्यागी। त्याग ते कीता है, 500 दा नोट दिता है पर भुला नहीं जहदार नू टेक ते लिया मत्था पर भुला नहीं, दे ते बैठा है भुलिया नहीं, फिर तू कहदा त्यागी है, तेरे ते हों दा वास है, बिन हो त्याग बिना हों दे त्याग तो माया तजी तो क्या पाया। तू जदों तेरे अंदर होमें ही नहीं गई ते तू आना मैं त्यागी हां, हां मैं छड़ दे फिर त्यागी है,
तू चीज दे के जे सोच रहा मैं दिती है तो तू नहीं त्यागी। दर्शन करो ना गुरुआ दे जेड़े आंदे ने उंदी कृपा नाल, जेड़े आंदे ने उंदी बख्शिश नाल, जेड़े आंदे ने उंदा कीता। ना हम किया ना करेंगे ना कर सके शरीर। ते कबीर जी भी आंदे ने ओ त्यागिया, हाँ माया तजी तो क्या पया, मान तजिया नहीं जाए। माया तजी तो क्या पया, मान तजिया नहीं जाए। माया तजी तो क्या पया, मान तजिया नहीं जाए। माया तजी तो क्या पया, मान तजिया नहीं जाए। कबीर माया तजी तो क्या पया, जाओ मान तजिया नहीं जाए। माया तजी तो क्या पया, जाओ मान तजिया नहीं जाए। माया क्या पया, मान तजिया नहीं जाए। माया क्या पया, मान तजिया नहीं जाए। सब कुछ त्यागया ते मान नहीं त्यागया ते आंदे फिर फायदा ही कोई नहीं। तू सारा कुछ रख लै पर मान त्याग दे तेरे वर्गा साधु कोई नहीं। जे मैं आ गई मैं कीता है, भाई लाला जी अपने सिर ते गागर ढोई जांदे ने ते सिर विच कीड़े पै गए ने, कीड़े जख्म विच। आप गवाई है ता सोह पाई है, और कैसी चतुराई। उनु मिलना जे फिर गवा लो अपना आप, ना मान ना खुदी ना मैं कुछ नहीं रहा। एक ये सेवा मेरे गुरु दा हुक्म है, रसना ते सिमरन ने सिर ते चुक के गागर ते जांदे ने। ओए बड़ा औखा है। महाकरणी सुखां दी सार हुंदी है, महाकरणी सुखां दी सार हुंदी है। ओए सेवा सतगुर पूरियां दी, महाकरणी सुखां दी हुंदी है। ओए सेवा सतगुर पूरियां सेवा सतगुर पूरियां दी, महाकरणी सुख।
सतगुर पूरियां दी सेवा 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 सतगुर पूरियां दी गुर पीरां की चाकरी महाकरड़ी सुख सार है औखी पर सुखां दी खान है गुरु दी सेवा चाकरी तो भावे भावें पैसे लैके करदा होवे चाकरी जिहड़ी आपां पैसे लैके ड्यूटी करने आ नौकरी मैं मिट गई तू रह गया अपनी फिक्र ही नहीं सिर ते चुकी है गागर जख्म हो गए ने सिर में जिथे गागर रखता सी उथे जख्म हो गए ने ते उथे कीड़े पै गए ने कीड़े क्यों पै गए मैं नहीं ना हैगी तू दिस रहा है आ तू वाले ने सारे ए सारे तू वाले ने असी मेरे कान मेरे हाथ मेरा मन मेरी आत्मा कौन है मेरी आला मेरी आत्मा आत्मा तेरी है कौन कह रहा मेरी है तुसी दो यही तो मिटाना से उन्होंने मिल के यही मिटिया नहीं सौखे होना जे छोटा जा लॉजिक चेते आ गया वो दस के अगे तुरना जे सौखे होना जे दूसरे दे जीवन च इंटरफेयर बंद कर दियो बस इन्ना ही कर लो अज का यही पाठ लैसन ले लो तुसी अथाह सुखी हो जाओगे असी दुखी इसे करके हाँ किसी दूसरे के जीवन में वेख के जहाँ तो मलीन है जो ज़्यादा चंगा है इन्होंने दोवे गलों च फसे असी किसी बन्ने नहीं लगते पे ये दोवें छड़ दियो मैं नहीं कहिंदा उस्तत निंदा दोहू त्यागो और मान अपमाना ये दोवें छड़ दियो सौखे हो जाओ करनों हट जाओ भाई लाला जी नूं जदों पै गए ना कीड़े सिर विच ते हुण गागर ढोंदे ने जदों घड़ी को बैठे ना जी तंबू कनाथ की पिछली साइड पर जाके बैठे घड़ी को फिर मंडासा जरा सिर पर ना वो लाया है। करना ही सीना थोड़ा जा सैट करना ही सीना फिर पानी चुकना है तो जदों अपने जख्म ओं करके केसा के ओं करके ठीक करते पै सन तो करके तो फिर मंडासा बनिया ने ना एक होर कपड़ा रख के जो मंडासा बनिया ने तो उस मेले में उस जगह ते माता गुजरी जी ते नानकी जी माता जी वो नाल सन
माता गुजरी गुरु तेग बहादुर जी दे महल ते माता नानकी जी उन्हां दे माता नू सस एक तंबू चो वेखण डईआं सन। इन्हां वेख्या भाई लाला की करन दिया है ते कोल आ गईआं ते कोलों लंघ के वेख्या ओ हो चिरगड़ रथे पए ने सिर दे ते सिर दा ते पतूर होया पिया फटिया पिया कीड़े पए ने इहनू कुछ नहीं आख्या। माता नानकी जी गुरु तेग बहादुर जी के सामने हाथ जोड़ के खलो गए फिर भी माता सन आंदे पुत्र अपने सेवकों का ध्यान रखिया कर। अपने सेवकों का ध्यान रखिया कर ध्यान सेवक को निकटी हुए दिखावे। पुत्र जी साहब जी भाई लाला दे सिर दे चरगड़ लथे पए ने। माता जी किवें जानी जान बोले सब कुछ जानते होया बोले की होया भाई लाला जी ने आख्या बेटा आपे वेख लो जाके साहब नू आख्या गुरु तेग बहादुर जी ने आए फिर उठ के ते गागर भर के ना खूहे तो ते चुकनी सी सौगरां बांह फड़ ली भाई लाला जरा मंडासा ला सिर तो ताडे सामने सीस नंगा करा जी हुण ते सानू डर मुक्का जिथे मर्जी हुण ते साडी हालात पता की हो गई है असी नकली हो गए हाँ डुप्लीकेट हो गए हाँ। नकली ये नहीं नकल करनी किसी की चीटिंग करनी जे किसी की पेंट पाई वेखी असी वह पा ली जे शर्ट पाई वेखी असी वह पा ली तो हुण पग का भी साडा ये हाल हो गया टोपी वाला आओ लाई तो आओ तरी तो सैट वेख ली ना अंग्रेज की टोपी वेख ली तो अं पग टोपी बना ली ना करिया करो जे एक एक लड़ करके बनी जे तो एक एक लड़ करके लाया करो ये हुक्म है सतगुरां दा। इन टोपी ना बनाओ घर गए आओ ला के टोप तरह ते आओ मारी कच्छे ये फिर पग कित्थे रही तुसीं तां टोप बना दिता इहनू इह तां टोपी बन गई भाई लाला जरा मंडासा ला फिर ये थोड़ा भी आ लो जी ना जिवें मंडासा मारिया सी उवें एक एक करके ला के ते सिर अगे कर दिता सतगुरां ने कहा क्यों हो भाई लाला ये की आख्या कुछ नहीं तेरी खुशी चाहिए है। रोगी नहीं सी इनू सेवा का रस आउंदा सी रस आउंदा होए ना तो फिर पता खा के की आखीदा स्वाद स्वाद ज़्यादा खा लिया है रस च आउंदा स्वाद स्वाद में ज़्यादा खा लिया है जदों रस आएगा बीमार नहीं होगा तो ज़्यादा खाएगा मैनू तेरी सेवा का रस आउंदा सी ये रस आवा ओ रस नहीं मैनू आनंद आ रहा सी मैनू स्वाद आ रहा सी पातशाह नहीं पता लगा आप मग फड़े है केसा नू सिर च पानी पा के ओह करके उतो ला ला के सारे पासे करके जो कोई उस समय की दवाई सी बूटी सी वो मंगा के अपने हत्थी उत्ते ला के लेप करके फिर उत्ते मंडासा बन दिता ते फिर फड़ के ना दोवां मोढ़ियां तो जफ्फी पा के ते कन दे कोल हो के आखिया नौवें पातशाह ने तेरा नाम ना अज तो लाला नहीं मेहा हो गया मेहा मीह पाउण वाला तू इन्ना पानी कर दिता तू तो इंदर ही है तू तो इन्ना तेरा नाम मेहा मेहा भाई मेहा हो गया ना बदल दिता ते नाल ही आख्या कोई मंगी ते मंग लै तेरी कोई मंग है ते मंग लै। इस टॉपिक च मैं अर्ज कीती सी सानू मंगन दी नहीं जाच असी वो कुछ मंग लैने जो दूजियां दे घरां च वेने आ ते जो कुछ दूजियां दे घरां च पिया है जाके पुछ लो वो कुछ मिलिया वो सौखे ने सौखे ने तुसी भी मंग लो। मेहा पुत्र मंग की मंगना है पातशाह दियोगे छक ही कोई नहीं छक नहीं है सुनियो नहीं शक तो फिर मंग देंगा फिर मैं गागर चुक के पानी ढो लें दे फिर मैं गागर तो ना मना करो जो मैं गागर चुक लैन दो मैं मना ना करो हाथ जोड़ना ना ना करो सतगुरां घुट के गल ना लाया तेरी गागर प्रवान है तेरी गागर ये ना मंग मंग सिर फिर पार जाएगा मैं हुणे तो दवाई लाई है हुणे तू तो सूत किया तेनों उत्तों थापड़ के मल मिला के मैं तरी है फिर गागर चुकेंगे सिर हाय पातशाह मैं सेवा हाय मैं सेवा हाय सुवास सी ना हाय मेरी टोफियां हाय मेरे बिस्कुट हाय मैं मर जा मैं खाना खाना हाय मेरी सेवा
पातशाह मेरी सेवा। साहब गुरु आख्या खलो दो मिनट, सिख ना क्या उतो वधिया गड्ढा तो दो बल्द लैके आ, चंगा वधिया बल्द लियाई, चंगे नगौरे लैके आ, छेती लिया लै आए जी। हो साहब गुरु आख्या मैं हंसिया आ वेख आ बल्द ने जी, गड्ढा है जी, नगारा दियो जी, दो चार बंदे दियो जी, जो भी उस समय के चिन्ह निशान सन, जो भी खंडा सी, जो भी झंडा सी, वो सारा कुछ दिता। आख्या इंदे ते चढ़ जा, हुण इत्थे लिमिट पानी ना ढो, हुण तू सेवक बन गया है, जा होरां नू जाके उपदेश दे ते सिखी नाल जोड़, कुकर्मां तों डुब्बियां नू कढ कढ के मनुख बना, देवते बना, हुण इन्नी सेवा नहीं, हुण तेरी कलास अगली हो गई है, इत्थों पास है, हुण अगे जा अगली क्लास विच जा, हुण वड्डे पद्धर च वड्डे सिलेबस विच पै, ते जाके पाणियों ही नहीं लोकां दी तृप्त प्यास बुझा, बंदगी ला गुरु रस्ता सेवा ते सिमरन, जेड़े दो अमोलक जेड़े बहमुले दो खजाने ने उन्हां दे नाल इन्हां दी प्रीत पा, इन्हां नूं दस अमुल गुण अमुल व्यापार, अमुल व्यापारी है अमुल भंडार, इन्हां दस महंगे व्यापारी बनो, वड्डे उच्चे चंगे व्यापारी बनो, आओ नाम दा वणज ते व्यापार करिए, आओ सेवा ते सिमरन दा व्यापार करिए, ये दो अमुलियां ते वड्डियां दातां ने असीं गवा लईआं, आओ पहला रोग दूर करिए, इलाज मैं दस दिता है, गुरमुखां दी संगत विच बहीए, गुरमुखो अज ये होठियां वाला परिवार है, बड़ी बख्शिश है, पुरातन सूबे हुणा तो लैके सारे अगले परिवारां ते बड़ी कृपा है, सेवा वाले ने होर दा मैनू नहीं पता, गुरसेवक सिंह बैठा है पिछे, हो सकदा इहनू इतराज भी होए भी ना क्यों लैंदे हो, क्योंकि सेवा ही होए जेड़ी सिर च पै कीड़े भी जान ते मडासा मार के करी जाए, जनाए ना, जरा कु होश संभालिए, छोटी छोटी दो चार अज मैं माफ़ी मांग लैनी, तुसी एक रुपया देंदे हो किसे नू दान, एक रुपया देंदे हो, सुनियो थोड़ी जी गल बरीक समझने वाली, काका फोन नू छड्ड दे भी केड़ा, सुनियो बरीक जी गल, एक रुपया देंदे हो, दान दिता ने एक रुपया, जिन्ने मंगे किन्ने, हजार हजार दिता, मंगे किन्ने लख, फिर तू तो रुपया दिता है, वड्याई तो उन्दी होनी चाहिए जिन्हें तेन लख दिता है, तेरी वड्याई की, तू शहीद स्मारक दे के लख ते करोड़ मंगन दिया है, वड्याई तो उन्दी कर जिन्हें करोड़ देना है, तेरा लख किथे पिया, असी अपनी वड्याई च पै गए, लोकां ते दुनिया दियां वड्याईयां च पै गए, माफ करना अवस्था बने तुहाडी भी मेरी भी, असी रुपये रुपये दे वपारी हो के ते जिन्हें लखां दा व्यापार साढ़े उत्ते कृपा करनी है, बहमुली कीमत बख्शनी है, उनका ना ही नहीं, तां सतगुरु हर शब्द नाल कहिंदा है उनकी कृपा नाल, उनकी बख्शिश नाल, उनकी रहमत नाल, उनके तरस नाल, क्योंकि असी तो कुछ भी नहीं, असी तो है ही कुछ नहीं, इस करके इस परिवार ने निष्काम पिछे रह के गुरु की कृपा नाल सेवा की है, ते मैं कहा सी सेवक कहो सेवा बने आई, आओ कृपा ते बख्शिश मंगिए, जिन्हां विचारां नाल सांझ पईए, ये विचार सारे हिरदे विच आउण, निर्माण सादगी सिमरन सेवा वाला साडा जीवन होवे, चंगा ते उच्चा जीवन होवे, छिण बन दी बाजी खेड के जाइए ते जित के जाइए, मैं इस तो अगे नहीं जाना, मिनट उत्ते हो गया, साध संगत कृपालू दयालू साहब सतगुरु दे सिंह दे चरणां च अर्ज करो सानू सिक्खी दी दात मिले, तुहाडा सारिआं दा धन्नवाद, होठियां दे परिवार दा सारिआं दा धन्नवाद, सूबा जी दा, सारिआं महापुरशां दा जिन्हां सवेरे आसा दी वार सरवण कराई, जिन्हां सरवण कीती उन्हां सारिआं दा धन्नवाद, धन्नवाद आउंदा जिन्हें सानू इस लायक बनाया, इत्थे बहन जोगे बनाया, अर्जां प्रवान करो, भुल्लां दी माफ़ी, सत श्री अकाल।